एक सुंदर से गांव में एक छोटा हरा ट्रैक्टर रहता था। उसका नाम था गोलू ट्रैक्टर। गोलू सिर्फ काम नहीं करता था, वो बहुत शरारती और चुलबुला भी था। जब खेतों में काम नहीं होता तो वो अकेले ही घूमने निकल पड़ता। एक दिन सुबह सुबह सूरज निकला, चिड़ियों ने चहचहाना शुरू किया और गोलू बोला, आज का दिन तो खास लगे रहा है, चलो एक नई जगह खोजी जाए। गोलू ने अपने पहियों को गर्म किया, धम धम धम, और निकल पड़ा एक मजेदार सवारी पर। रास्ते में वो गा रहा था, हरा हूँ मैं, मजेदार हूँ मैं, खेतों का राजा, प्यारा हूँ मैं। वो कभी पहाड़ियों पर चढ़ता, कभी कीचड़ में कूदता, कभी पतली पतली पगडंडियों से फिसलता, लेकिन उसका संतुलन एकदम कमाल का था। ना कोई टक्कर, ना कोई दुर्घटना। अचानक वो एक पुरानी सी पुलिया पर पहुंचा। वहाँ एक छोटा तालाब था और उसके किनारे रंग बिरंगे फूल खिले थे। गोलू ने वहीं रुककर ठंडी हवा का मजा लिया। फिर उसने एक अनोखा काम किया। उसने अपने पीछे लगे छोटे ट्रॉली में कुछ कचरा और सूखे पत्ते जमा किए जो रास्ते में बिखरे पड़े थे। मैं सिर्फ मजा नहीं करता, मैं सफाई भी करता हूँ, गोलू ने गर्व से कहा। रास्ते में खेलते हुए, गुनगुनाते हुए और गांव को साफ करते हुए गोलू ट्रैक्टर शाम को अपने खलिहान में लौट आया। सूरज ढल रहा था और आसमान गुलाबी हो गया था। गोलू ने खुद से कहा, मजेदार दिन था, अकेले भी कितना कुछ देखा, सीखा और किया। कहानी से सीख, अकेले समय बिताना भी मजेदार हो सकता है, बस मन में जिज्ञासा और दिल में मस्ती होनी चाहिए।